नौवे गुरु पैदा हुए गुरु के महल में नौवें महल में नौवें गुरु पैदा हुए गुरु के महल में था अमृत सर हर गोबिंद जी की टहल में था अमृत सर हर बहादुरी बालक की देख देख दे दिए त्याग मल को नाम सबसे देख दे दिए बाबा बकाला कह दिया था आठवें गुरु बाईस मंजियों में फिर तलाश की शुरू मक्खन शालुवाणे का बेड़ा पार लगाया मक्खन शालुवाण का बेड़ा पार लगाया उसने गुरु ला धोरे ये लोगों को बताया, बताया। चक की नगर बसाया नौवे बादशाह जो बाद में आनंदपुर के नाम से सजा जो बाद वो लगा गए कुछ वैसा पंडितों ने लगाई वही गुहार एक धर्म को बचाने की गुरु से की पुकार बोले गुरु चलेंगे शहादत के रास्ते हम सवार देंगे हिंदुओं के वास्ते हम सवार देंगे हिंदू मजहब की आजादी पे करके दावेदारियाँ आगरा में की गई थी गिरफ्तारिया गिरफ्तारिया फिर दिल्ली कोतवाली वो सदर में कैद थे फिर दिल्ली कोतवाली वो सदर में कैद थे हजारों लाखों लोग उस नदर में कैद थे उस नूर ने तो दिल्ली को पुर नूर कर दिया शहादतों ने चांदनी से चौक भर दिया शहादतों ने चांदनी से चौक भर दिया हुआ न जुल्म अब तलक जो छल फरेब से एक कैसा पाप हो गया औरंगजेब से एक मरहला शुरू जो पंजाब में हुआ उस काम काम गंजे रकाब में हुआ गुरु के वास्ते तो सारा कुछ लुटा दिया पर जारा लखी शाह ने अपना घर जला दिया गुरु ने देखिए जिथे जहाँ से बल दिए जैता जी शीस लेके उसी और चल दिए उसी और चल दिए नौ साल के गोबिंद से करार किए थे आनंदपुर में पहुँच संस्कार किए थे औरों के लिए जो गुरु शहीद हो गए फिर हर मजहब के लोग ही मुरीद हो गए जो धर्म की हिफाजतों में सीस दे गए वो नफरतों को अमन की आशीस दे गए नवा महल्ला पढ़ के अपने गुरु को सिमरिए नवा महल्ला को के नौ तेग बहादुर को सिमरिए उस तेग ने ही कलम की जलाई है सतगुरु ने ही सरताज से गाथा लिखाई है सब मिल के दे रहे हैं जो आदर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए